देखो ये पानी जरा इधर देखो। खिड़की में से आ रहा, खिड़की में से जरा इधर आके देखो तुम, पूरा अंदर रूम में भी आ रहा। हम लोग कुछ परेशान हो जा रहे देख के, अब भी चाहे कुछ समझ में नहीं आ रहा हो। कैसा आ रहा देखो, नल में से कैसा आता, अंदर भी भर गया हूँ कमरे में। बुलाओ जरा, कहाँ है? हाँ वीडियो डालो जरा, नंबर ले लो व्हाट्सएप पे। आ रहा कहाँ से? दीवार में से उतर के खिड़की में से निकल रहा हूँ। यहाँ ऊपर भर गया क्या, देखो जाके। हाँ हाँ कमरे में आ रहा था बाकी, ये कैसा आ रहा है इधर? उधर कमरे में भी आ रहा, नीचे से देखो, यहाँ देखो। इसको हाँ यहाँ भी तड़का आ गया पूरे, देखो। ये दीवार में से देखो, ये दीवार में से भी उधर मारा प्रेशर। मैंने क्या नहीं है फिर वो कोई ये उसका है, करंट के वायरों का है, ये वायरा है यहाँ, ठीक है। हाँ